अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उसी दिन का वीडियो है जिस दिन हम लोग वहाँ पर पहुँचने के बाद हम सारे फ़्रेश हुए। फ़्रेश होने के बाद हम लोग को पता चला कि रिलेटिव में किसी की शादी थी जिन्होंने खाना भिजवाया था। हम लोग सोच भी नहीं सकते थे कि फ़र्स्ट डे ही हम लोग को शादी का खाना, जिसको हम लोग नान गोश्त बोलते हैं, वो खाने के लिए मिल जाएगा। और हम लोग बहुत खुशी खुशी खाना एंजॉय करने लगे। बच्चे भी बहुत भूखे थे, सफ़र से थके हुए थे, तो हम लोग खाना वाना बहुत एंजॉय करके खाए। साथ में अनूप ने भी बहुत एंजॉय किया। और खाने के बाद हम सारे फिर सोचने लगे कि ठंड लग रही है तो क्या किया जाए। तो हम लोग ने फ़ौरन से प्लान किया कि हम लोग बॉनफायर लगाते हैं, थोड़ा सा हाथ सेकते हैं, जिससे कि थोड़ी बहुत हम लोग के अंदर गर्माहट आ जाएगी। बस जल्दी जल्दी बच्चों को खाना खिलाया, खुद खाया। उसमें उस्मान को तो बिल्कुल ठंडी ही नहीं लग रही थी, हम सारे ठंडी से ठुठरे हुए थे। उसने अपनी टी शर्ट भी निकाल दी, वो एंजॉय कर रहा था। हम लोग सोच रहे थे यार उसे ठंडी क्यों नहीं लग रही है। वो खाना भी नहीं खा रहा था, अपना खेले जा रहा था टी शर्ट निकाल के। उमर को भी बहुत ज़्यादा पसंद है सालन और जो नान है, तो वो भी बहुत अच्छे से खा रहा था, अपने से खुद से खा रहा था फर्स्ट टाइम। खाना खाने के बाद हम लोग फ़ौरन गए हाथे में और वहाँ पर अनूफ क्लीन करने लगे सारी कुर्सियों को, क्योंकि सफाई तो खून में है। उसके बाद हम लोग सारे जमा हुए वहाँ पे जाके। बहुत ठंडी लग रही थी, मुझे तो बहुत ज़्यादा लग रही थी, बच्चों को इतनी नहीं लग रही थी। उस्मान तो तभी भी मतलब खेलने के ही मूड में था, उसको बिल्कुल ठंडी नहीं लग रही थी। फिर हम लोग ने जब आग जलाई तो लिटरली बोल रही बहुत सुकून मिला। थोड़ा सा मतलब फ़ील हुआ कि हाँ गर्मी अंदर आ रही है, ऐसा लग रहा था बस वहीं बैठे रहो, सीखते रहो। अब हम लोग ने बहुत मुश्किल से आग जलाई थी, तो कुछ ना कुछ उसमें उमर एफ़र्ट डाल रहा था कि वो आग थोड़ी बड़ी हो जाए, थोड़ा सा बड़ा बॉनफायर करें हम लोग। तो वो चीज़ें बिन बिन कर ला रहा था, चुन रहा था कि कुछ मिल जाए जिससे कि बहुत बड़ी सी आग लगा लूँ मैं। जैसी चीज़ें मिल रही थी वो बढ़ रही थी, फिर बुझ जा रही थी। उसी में बीच बीच में उस्मान उसमें मिट्टी फेंक रहा था।
हाँ सही है बदर सेवा इतनी कह के ऐसा करो ऐसा करो हाँ। जो सेट लगाया वो तो कोना वहाँ है मम्मी नहीं चप्पल पहनो ठीक है ना चप्पल पहनो हाथ गंदा हो जाएगा कहाँ है मन से ना तो हो ही गवा तो चारा दिन खाती ना हाँ सही है बात है ये तो पैसा आएगा क्या वो 15 दिन में रहा बात चल जाएगी अच्छा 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 हम देखवा ले बहुत ज्यादा दिक्कत होती हाँ ठीक है चल अल्लाह हाफिज। हम लोगों को तकरीबन आधा घंटा हो गया था मतलब बैठे बैठे बातें करते हुए, लेकिन बच्चों का बिल्कुल दिल ही नहीं भर रहा था। वहाँ से मस्ती कर रहे थे, खेल रहे थे और हम लोगों को भी बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि इतना अच्छा एटमॉस्फेयर था कि दिल ही नहीं कर रहा था कि अंदर जाके आराम करो, जबकि हम लोग थके हुए थे लेकिन सारी थकन बिल्कुल दूर हो गई थी। हम लोग बिल्कुल रिफ़्रेश हो गए थे, बहुत अच्छा फील हो रहा था। बहुत टाइम के बाद हम लोग इतने पीसफुली बैठे हुए थे बच्चों के साथ। बस पेरेंट्स की याद आ रही थी, थोड़ा सा लग रहा था काश वो लोग भी साथ होते तो और अच्छा लगता। इंशाल्लाह अगली बार प्लान करेंगे और फिर आएंगे सबके साथ, यही सोच रहे थे। इसी तरह हम लोगों ने अपनी शाम का एंड किया और हम लोग थक कर वापस से खेलने लग गए कुछ अनूफ के साथ। मैं जो बचपन में खेल खेलती थी दोस्तों के साथ, मैंने वो सारी ट्रिक्स ट्राई करी जो अनूफ से हो रही नहीं थी, फिर भी मैंने ट्राई करी। थोड़ा ट्राई करने के बाद अनूफ को भी वो आ गया, उनको भी मज़ा आने लग गया कि हाँ चलो खेलते हैं थोड़े टाइम के लिए, बच्चे बन जाते हैं। बच्चे अपना बिज़ी थे और हम लोग अपना खुद बिज़ी थे बच्चे बन के, तो मज़ा आया। ये रही हमारी उस रात की एंड। इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मिट्टी नहीं डालो, बंद हो जाएगा। से सूखी घास से होएगा, सूखी घास। खत्म हो गया आसमान बॉनफायर।